हमारे पास आई है निसान की डेज़ वाली रॉक्स। इसमें इशू ये आ रहा है कि गाड़ी का स्विच कभी ऑफ़ हो जाता है, कभी ऑफ़ नहीं होता, कभी ऑन हो जाता है, कभी ऑन नहीं होता, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ये देखें, मैं इसको मुस्तकिल दबा रहा हूँ, इसमें कोई असर नहीं आ रहा, ये बंद हो गया। अब इसको मैं दोबारा दबाऊँगा, स्विच ऑन हो रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अच्छा, हमारी चेक लाइट भी कभी आती है कभी चली जाती है। देखें, चेक लाइट आ गई है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। जी, तो सबसे पहले इसमें स्कैनर लगाएंगे। स्कैनर लगा के चेक करते हैं। निसान जी, इसमें आके मैनुअली सिलेक्ट करना है। जापान, फिर जापान, इसमें लिखना है रॉक्स। ये रॉक्स आ गई, PA1 2020। स्मार्ट स्कैन। अच्छा, देखें इसने ECM नहीं उठाया है। देखते हैं क्या मसला है, क्या इशू है। देखें, अभी चेक लाइट भी आ रही है और ये वर्क भी नहीं कर रहा है बटन। कभी कर जाता है, कभी नहीं करता। स्टार्ट भी नहीं हो रही है। इसने ABS ECM कुछ भी नहीं उठाया है। इसमें चेक करते हैं क्या मसला है। ये देखें, ये इसके फ्यूज़ हैं। अच्छा, इसका मसला कहाँ दिखा है, मैं आपको दिखाऊं। इसका जो ये वाला फ्यूज़ है, ये फ्यूज़ उड़ा हुआ है। ये फ्यूज़ है हमारा चेक लाइट का। ये देखें, एक साइड हमारी जल रही है और दूसरी साइड नहीं जल रही है। फ्यूज़ चेंज करते हैं पहले तो। जी, तो हमने इसके अंदर फ्यूज़ दूसरा लगा दिया है। ये देखें, सही है। ये फ्यूज़ जो है बेसिकली ये चेक लाइट का फ्यूज़ है। चेक करते हैं अब इसमें गाड़ी हमारी स्टार्ट हो रही है या नहीं। जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है और ये बटन भी हमारा काम कर रहा है। ये गाड़ी बंद हो गई है, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है माशाल्लाह से। हमारा मसला भी हल हो गया है। अब स्कैन लगा के चेक कर लेते हैं गाड़ी को। जी, अल्हम्दुलिल्लाह इसने स्कैनर भी उठा लिया है और हमारी गाड़ी भी स्टार्ट है। इसके डायग्नोस प्लान देख लेते हैं। इसमें काफ़ी सारे कोड हैं। असल में ये फ्यूज़ उड़ने की वजह से भी हो सकते थे। इसको रीसेट करते हैं एक बार। बाकी मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में इंशाअल्लाह। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।